हेलो गाइस, मिलते हैं नई रेडमी के साथ। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही लाभदायक साबित होगी। सर्दियों के दिन आ गए हैं। देखिए, सर्दियों के दिनों में बच्चों को अक्सर खांसी जुकाम होते रहते हैं। इसलिए ये है मुलेठी, इसे कहते हैं मुलेठी, जिसे हम गर्म पानी में, पहले हमने पत्थर को अच्छी तरह वॉश कर लिया है। अब गर्म पानी की सहायता से हम इसे घिस देंगे। देखिए, घिसने के बाद ये ऐसे हो गई है, इसका थोड़ा सा पेस्ट बन गया है। इसको हम चम्मच में ले लेंगे। एक सेकेंड, इसे हमने चम्मच में ले लिया है और गर्म पानी के साथ इसे थोड़ा सा अपने बच्चों को देना है। इससे खांसी तुरंत ही ठीक हो जाएगी। इसे आप दिन में 2 टाइम दे सकते हैं, सुबह शाम। 0 से 3 महीने तक के बच्चे को 2 बूंद, उससे बड़े बच्चों को उससे डबल। और इन्हें कहते हैं, इसे ये जायफल है। इसके फ़ायदे, ये छुआरा है, ये हरड़ है, मोटी काली हरड़। इनके फ़ायदे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। जब तक के लिए बाय, थैंक यू, धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग, लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल।